गाड़ी यहाँ पे खड़ा किया होगा, मारा होगा तो नीचे चल जाएगा। सप्लाई करके मिल्क डाल के ये सारे हमारा मिल्क चॉकलेट है। हमारा मिल्क चॉकलेट हमारा नोवा मिल्क चॉकलेट में 42% कोको, 34% मिल्क, 10 शुगर। डार्क चॉकलेट भी हमारे पास, डार्क चॉकलेट तो बिना शुगर बिना मिल्क वाला, 80% कोको एंड सी। एंड वाइट चॉकलेट हम लोग कोको बटर, मिल्क पाउडर, मिल्क हम लोग फिर तो पैक भी करके देंगे, यानी आपको 4-5 महीना विदाउट फ्रीज आराम से 1 साल फिर कर सकते हैं हमारा प्रोसेस। जाग्रत